ये आपका हौसला, ये आपका जुस्सा उड़ीसा के गांव-गांव पहुंचेगा, उड़ीसा के गांव-गांव पहुंचेगा, उड़ीसा के घर-घर पहुंचेगा, हर नौजवान को जोड़ेगा, हर किसान को जोड़ेगा, हर माता बहनों को जोड़ेगा। आप उड़ीसा में ताकत पैदा करेंगे, उड़ीसा का भाग्य बदलेंगे, उड़ीसा को विकास की नई ऊंचाइयों पर ले जाएंगे, हर तबका का भला करेंगे, हर इलाके का भला करेंगे, हर इंसान का भला करेंगे। अगर इतने सारे सपने हैं तो जगन्नाथ के आशीर्वाद भी आपके साथ है।